आज राजस्थानी खीर चूरमा बनाऊंगी। तो चलो तैयारी शुरू करते हैं। पहले गमले में काली माटी डालते हैं, फिर उसमें गाय का गोबर डालते हैं और अब चलते हैं रसोई में। तो इसमें थोड़ा पानी मिलाएंगे, फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर हम अब चलते हैं चूल्हे के पास। अब थोड़ी झाड़ू वाड़ू लगा के चूल्हे को साफ कर लेंगे अच्छे से, ताकि धूल मिट्टी ना रहे। अच्छे से झाड़ू लगा लेंगे। फालतू सामान यहाँ से हटा देंगे। तो देखो मैंने झाड़ू लगा ली है। अब हम करेंगे गोबर और माटी को मिक्स। फिर हम चूल्हा लिपेंगे। तो ये देखो मैंने चूल्हा लीपना शुरू कर दिया है। थोड़ा थोड़ा गार लेके हम चूल्हे को लेप लगा लेंगे। अगर गार टाइट हो तो थोड़ा पानी ले सकते हैं। चूल्हे को बाहर से अंदर से पूरा लेप लगा लेंगे। अब थोड़ा साइड में पानी से पोंछ लेंगे। अब चूल्हा जलाएंगे। अब हम बनाएंगे चूरमा। चूल्हा हमारा जल गया है। अब चूरमे में थोड़ा घी डालेंगे मोयन के लिए। अब इसको अच्छे से मिला लेंगे। तो ये देखो अच्छे से मिल गया है। अब इसमें थोड़ा पानी डालेंगे। और अब इसकी हम लोई बनाएंगे। अब चूरमा के लिए रोटी बनाएंगे। तो रोटी को तवा में डाल देंगे। इसको पलट के इसके छेद कर देंगे, ताकि ये अच्छे से सिक जाए, कचाई ना रहे। तब इसको हम पलट देंगे। अब इसको सेक लेंगे चूल्हे के से आगे पीछे करके। तो देखो हमारी रोटी सिक के तैयार हो गई। अब हम कूटेंगे चूरमा। तो ये देखो हमने चूरमा कूट के छान लिया है। अच्छे से छान लेंगे। अब इसमें डालेंगे हम बूरा चीनी और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर हम डालेंगे घी। अब घी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखो चूरमा तैयार है। इसमें काजू बादाम डाल दिए हैं। चूरमा रेडी है। अब बनाएंगे खीर। तो हमने दूध चूल्हे पे रख लिया है। तो धीरे धीरे दूध गर्म हो गया। अब इसमें डालेंगे चावल। तो चावल को धो के हमने दूध में डाल दिया है। अब इस चावल को दूध में अच्छे से मिला लेंगे। अब खीर बनके तैयार है। इसमें थोड़ा डालेंगे मीठा। चीनी हमने डाल दी है। और ये देखो हमारी खीर बनके तैयार हो गई है।